हरियाणा एट 9 PM न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। केएमपी रेलवे कॉरिडोर से आसोदा रेलवे स्टेशन को जोड़ने की मांग, एसडीएम कार्यालय में सौंपा ज्ञापन। पीपली में बनेगा खरखुदा रेलवे स्टेशन। कुंडली से पलवल तक कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस वे के साथ साथ पैरेलल रेलवे कॉरिडोर बनाने की योजना केंद्र सरकार व हरियाणा सरकार की है, जिसके लिए रेलवे स्टेशनों का स्थान जमीन का चयन हो चुका है। बादली सहित कई क्षेत्रों में जमीन अधिग्रहण को लेकर कार्यवाही भी आगे बढ़ रही है, लेकिन ग्रामीणों की मांग है कि आसोदा रेलवे स्टेशन के दोनों तरफ से इस रेल लाइन को जोड़ा जाना चाहिए, ताकि आसोदा से रोहतक, हिसार व दिल्ली आने जाने वालों को भी इसका फायदा हो सके। खरखुदा में अभी तक कोई रेलवे लाइन नहीं है। यह पहली रेलवे लाइन होगी जो खरखुदा से होकर गुजरेगा। लेकिन आसोदा को अगर इस रेलवे लाइन से कनेक्ट नहीं किया गया तो खरखुदा वासियों व इसके आसपास के गांव के ग्रामीणों को कम फायदा होगा। ग्रामीणों ने एसडीएम कार्यालय में ज्ञापन सौंपकर रेलवे परियोजना HRIDC गुरुग्राम स्थित कार्यालय में भेजकर इस मामले में कार्यवाही आगे बढ़ाई। इस मौके पर अमर सिंह, सुरेंद्र कुमार, अजय सिंह, राजेंद्र व अशोक सहित विभिन्न ग्रामीण उपस्थित रहे। फिलहाल खरखुदा के पीपली व बहादुरगढ़ के जसोड़ खेड़ी सहित विभिन्न गांवों में रेलवे स्टेशन बनाने की योजना है। यह रेलवे लाइन बनने से खरखुदा की कनेक्टिविटी केएमपी एक्सप्रेसवे के साथ साथ रेलवे लाइन से भी जुड़ जाएगा और हजारों लोगों को इसका फायदा होगा। माँ बेटी हुई गुमशुदा, नकलोई से निकली थी सोनीपत के लिए। नकलोई गांव से सोनीपत के लिए चली माँ बेटी का करीब एक माह पश्चात भी कोई सुराग नहीं लग सका है। इस संदर्भ में शिकायतकर्ता ने पुलिस थाना सदर में मामला दर्ज कराया है। पुलिस थाना सदर प्रबंधक सुनील कुमार ने बताया कि नकलोई निवासी महिला अपनी छोटी बेटी के साथ 10 जून 2020 को प्रातः 8 बजे घर से निकली थी, जिसे अपनी बहन के घर सोनीपत आना था, किंतु वे सोनीपत नहीं पहुंची। इन दोनों की तलाश जारी है। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए हरियाणा एट 9 PM न्यूज चैनल। नमस्कार।